की एक दवा है हल्दी। हल्दी जो पाउडर वाली हल्दी है, आधा चम्मच हल्दी सीधे मुंह में अंदर डाल लो, गले में चम्मच भरो और अंदर डालो और चुप करके थोड़ी देर बैठ जाओ। तो ये हल्दी गले में लाल के साथ अंदर उतरेगी और एक खुराक में ही गले की हर बीमारी ठीक करेगी, एक ही खुराक। हमारे बच्चों को अक्सर गले में दर्द होता है ना टॉन्सिलाइटिस का, ये हल्दी की एक बार खुराक दे दी आपने, उसी में ठीक। बच्चों का कई बार हम ऑपरेशन करा देते हैं, मत करा, कभी भी टॉन्सिल का ऑपरेशन मत करा, ये हल्दी है अपने घर में, बहुत अच्छी। और गले और छाती की कुछ बीमारियां हैं जैसे खांसी है, खांसी में हल्दी बहुत काम की है। हल्दी को ऐसे सीधे गले में डाल दो, खांसी 1 मिनट में बंद होती है। और हल्दी को दूध में डाल के पी लो तो भी खांसी ठीक होती है। हल्दी को अदरक लगा के, अदरक है ना, अदरक को भून लो तवे पे या तो आग में, और उस पर थोड़ी हल्दी डाल के मुंह में चूसना शुरू करो तो सबसे खतरनाक खांसी इसी से ठीक होती है, जिसको वूपिंग कफ है। वूपिंग कफ का मतलब होता है खांसते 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 दम निकल जाएगा, ऐसी खांसी। तो अदरक का टुकड़ा थोड़ा भून लिया और हल्दी मिला के मुंह में डालते ही खांसी। अदरक का रस निकाल सकते हैं तो वो पी लो। अदरक का रस 1 चम्मच और उसमें मिलाओ 1 चम्मच शहद और थोड़ा सा मिलाओ 1 चम्मच पानी का रस, पानी जिसको हम खाते हैं। तो अदरक, शहद और पान तीनों का रस 1-1 चम्मच ये पी लो, कोई भी हल्का गर्म करके, तो खराब से खराब खांसी ठीक है।